ये दादी और बंदर दोनों मिलकर रेगिस्तान में एक गड्ढे को खोदते हैं। ये बंदर खूब मेहनत करता है और दूर दूर से पानी को लाता है और गड्ढे में भरता है। तो ये दादी भी खूब मेहनत करती है और दूर दूर से पानी को लाती है और गड्ढे में भरती है। अब गड्ढा पानी से भर जाता है और दादी बाल्टी से मछलियों को डालती है। कुछ समय बाद मछलियां बड़ी हो जाती हैं और दादी और बंदर दोनों मछलियों की रखवाली करते हैं। लेकिन एक दिन यह हरामी भालू गड्ढे के पास आता है और गड्ढे में गिर जाता है और सभी मछलियों को गपागप खा जाता है। जब दादी और बंदर गड्ढे के पास आते हैं तो बहुत रोने लगते हैं क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं